हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टेस्क्यू डीएक्स टैबलेट के बारे में, जो कि नॉर्मली ड्राई कफ यानी सूखी खांसी के लिए यूज की जाती है। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि टेस्क्यू डीएक्स का जो टैबलेट है, इसका यूज खांसी के अलावा हम और कौन कौन से कंडीशन में कर सकते हैं, इसे कितनी डोज में लेना चाहिए, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या है और क्या इसका यूज प्रेगनेंसी में कर सकते हैं। फुल डिटेल्ड वीडियो होने वाली है, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजीव कुमार दास और स्वागत है आप सभी का मेडिकल हेल्प के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इसकी मैन्युफैक्चर की। तो ब्लू क्रॉस फार्मा द्वारा ये टैबलेट मैन्युफैक्चर की जाती है। ये एक इथिकल दवा है, जैसा कि आपको इसके नाम में ही देखने को मिल रहा है, टेस्क्यू डीएक्स डीटी। इसमें डीटी का मतलब है डिस्पेरेबल टैबलेट, यानी इसे खाने के 15 से 20 सेकेंड बाद ही आपको इसका रिजल्ट दिखना शुरू हो जाता है। इस टैबलेट की फुल स्ट्रिप 50 रुपीज़ का है, जिसमें 10 टैबलेट्स यानी 5 रुपये की एक टैबलेट आपको देखने को मिलती है। दोस्तों, ये एक सेफ मेडिसिन है, यही वजह है कि डॉक्टर्स इसे बहुत ही ज़्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं। बात करें इस टैबलेट की कॉम्पोजिशन की, तो आपको इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg, क्लोरोफेनिरमाइन मिलेट 2 mg एंड फेनिलफेराइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg देखने को मिलता है। इसमें जो डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड है, इसका यूज सूखी खांसी को ठीक करने में किया जाता है, और क्लोरोफेनेरमाइन मिलीट ये एक एंटीहिस्टामाइन है, जो कि छींक, बेवजह आँखों में पानी निकलने, नाक से पानी निकलने और हिस्टामाइन गतिविधियों को रोकता है। और फेनिरमाइन हाइड्रोक्लोराइड बहते नाक और बंद नाक को ठीक करता है। दोस्तों, आप इसका यूज खांसी में, गले में खराश, खांसते खांसते जो गले में दर्द होता है उसमें, गले में खसखसाहट और जुकाम के साथ खांसी, छींक और सूखी खांसी में भी कर सकते हैं। बात करते हैं इसके डोज की, तो एडल्ट्स इसे एक टैबलेट करके दिन में 3 टाइम्स करके लें, और जो 10 से 18 साल के बच्चे हैं उन्हें ये टैबलेट उनके वजन के अकॉर्डिंग दिया जाता है, और 10 साल के नीचे के बच्चों को इसका सिरप दिया जाता है, जिस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखी है, जो कि आपको आई बटन में देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स और सावधानियों की। तो जैसा कि मैंने पहले ही कहा है कि ये एक सेफ मेडिसिन है, इसलिए इसके कोई गंभीर साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता। बट ओवरडोज की स्थिति में या कभी कभी कुछ मरीजों में सुस्ती और नींद की समस्या हो सकती है। दोस्तों, इस टैबलेट का यूज बलगम वाली खांसी में ना करें। बलगम वाली खांसी में इस टैबलेट का यूज करने से ये बलगम को सुखा देगा, जिससे आपकी परेशानी बढ़ सकती है। और शराब पीकर भी इस टैबलेट का यूज ना करें। दोस्तों, अब बात करते हैं कि टेस्क्यू डीएक्स टैबलेट का यूज प्रेगनेंसी में कर सकते हैं या नहीं। तो इस टैबलेट का यूज 4 मंथ्स के प्रेग्नेंट लेडीज़ें कर सकते हैं, और 4 मंथ्स से ज़्यादा की प्रेगनेंसी में इसके डोज को कम कर दिया जाता है या तो सिरप दिया जाता है। बात करें इसकी रिप्लेसमेंट की, यानी इस टैबलेट की जगह पर आप और कौन से टैबलेट यूज कर सकते हैं, तो इसकी जगह आप टॉप डीसी टैबलेट, कोडिस्टार टैबलेट एंड जेट टैबलेट का यूज कर सकते हैं। ये सारे इथिकल मेडिसिन हैं। दोस्तों, ये थी आज की वीडियो टेस्क्यू डीएक्स टैबलेट के बारे में। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आपको किसी भी मेडिसिन से रिलेटेड कोई भी डाउट हो, लाइक डोज, साइड इफेक्ट, कॉम्बिनेशन या सेफ्टी, तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। हम उसका आंसर ज़रूर करेंगे या उस टॉपिक पर न्यू वीडियो बना देंगे। दोस्तों, हमारा मोटिव है मेडिसिन से जुड़े हर छोटी से छोटी इन्फॉर्मेशन को आप तक पहुँचाना। ऐसे ही मेडिसिन, फार्मेसी और हेल्थ से जुड़े वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए मेडिकल हेल्प के यूट्यूब चैनल को, ताकि हमारे नए वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद।